जिसकी निगाहें चिल जैसी है, सिर्फ वही बता सकते हैं कि इस मूंगफली में से कौन सा जानवर निकलेगी। अब बताओ, इसमें से मुर्गी के बच्चे निकलेंगे या चिड़िया की? इसका सही जवाब मुर्गी के बच्चे हैं। नंबर 2, अब इसमें से बताओ कौन सी जानवर निकलेगी, शेर निकलेंगे या चीता? चलो शेर वाला लाइक करो, इसका सही जवाब शेर है। नंबर 3, देखने से पहले जिसको भी लगता है कि उसकी गरीब माँ उसको राजा बना के रखा है, वह चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करे। नंबर 3, अब इसमें से बातों कबूतर निकलेगी या तोता? इसका सही जवाब है तोता।